बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ मुसद्दिक़ ख़ान। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप कैमटाशिया में टेक्स्ट को टाइपराइटर की तरह कैसे लिख सकते हैं, या आप मुख्तलिफ़ इफ़ेक्ट्स जो कैमटाशिया में हैं उनको कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो उनमें से कुछ एक दो इफ़ेक्ट्स का हम एक इंट्रो लेंगे। तो मैं आपको ये सिखाऊंगा कि आप कैमटाशिया में आप टाइपराइटिंग की तरह आप उर्दू कैसे लिख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा, मैंने अपना जो बैकग्राउंड है वो मैं सारे इमेजेस यहाँ पर कॉपी करके रखे हुए हैं। तो उनमें से एक मैंने इमेज यहाँ पर पेस्ट कर रखा है। ठीक है, आप भी इस तरह अपने कैमटाशिया में ले आएँ। इस वाली रेक्टेंगल को सेलेक्ट करें और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ले आएँ। ठीक है, तो मैं आपको एक नया बना कर दिखाता हूँ। तो इसको ले आएँ और इसके बैकग्राउंड में आप कोई सा भी एक इमेजेस रखते हैं। तो मैं यहाँ पे बैकग्राउंड के लिए इसको यूज़ कर लेता हूँ और इसको थोड़ा सा लेंथी कर दें। उसके बाद आपने करना क्या है, इसको एडजस्ट करना है। ठीक है, इसको भी एडजस्ट कर लें और जो बैकग्राउंड इमेजेस है उसको भी एडजस्ट कर लें अपनी जो है कैनवास की स्क्रीन के मुताबिक। तो मैंने अब इसको यहाँ पर एडजस्ट कर लिया है। अच्छा, और इसकी जो ओपेसिटी आप कम करना चाहें तो आप कर दें। मैं तो इसको कम कर दिया मैंने, और इसकी भी ओपेसिटी आप कम करें तो ज़्यादा अच्छा है थोड़ा सा। तो और इसको एडजस्ट कर लें साइडों के साथ। अच्छा, ऐसा करने के बाद आपने करना क्या है कि अब आपने क्या करना है, इसको बैकग्राउंड दोनों यानी कि रेक्टेंगुलर और हमारा जो बैकग्राउंड इमेज है उसको लॉक लॉक के बटन पर क्लिक करें ताकि डिस्टर्ब ना करे हमें। और उसके बाद आपने यहाँ पर एनोटेशन में जाएं और टेक्स्ट के ऑप्शन को ले आएं, एट्रीब्यूट्स को, और उसको लेकर आने के बाद यहाँ पर रख दें। ठीक है। अच्छा, ये मैंने टेक्स्ट जो है ना उर्दू वो मैंने लिख लिया है। और अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ से फ़ॉन्ट चूज़ करता हूँ। फ़ॉन्ट मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर के रखा हुआ है अपने सिस्टम में। तो मैं वो चूज़ कर लेता हूँ। नस्तालिक फ़ॉन्ट है, पाक नस्तालिक के नाम से। इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको थोड़ा सा छोटा कर लें, या छोटा करने के बाद यहाँ से इसका जो साइज़ है वो कम कर दें। अच्छा, यहीं पर ठीक है। और ये लिखने के बाद अब हमने क्या करना है, इस पर जो अपना इफ़ेक्ट्स है ना वो अप्लाई करना है। इफ़ेक्ट्स को अप्लाई करने के लिए आप जाएं बिहेवियर्स में और यहाँ से चूज़ करें स्लाइडिंग के ऑप्शन को और इस पर आके पेस्ट कर दें। अब जब आप इसको रन करके देखें तो वो कुछ इस तरह से शो होगा। तो अब हम इसकी सेटिंग करते हैं। हाँ, इनके ऑप्शन में जाएं और यहाँ से स्लाइडिंग को रहने दें चेक, और टाइप जो है वो आपने सेलेक्ट करनी है राइट टू लेफ़्ट। ठीक है, लेफ़्ट टू राइट नहीं करनी, राइट टू लेफ़्ट। और मूवमेंट है वो आपने ईज़ इन साइन चेक रहने दें और डायरेक्शन इसकी राइट कर दें। स्पीड इसकी 83, या यहाँ से मैं चेक कर लेता हूँ पहले वाली मैंने कौन सी रखी हुई है। अच्छा, 100 फुल। और इसकी स्पीड है वो आपने 100 रखनी है फुल, और जो ऑफसेट है वो आपने 20 रख देना है। ड्यूरिंग टेक्स्ट टाइप होने के दौरान वो क्या हो कि कोई भी स्टाइल हमने नहीं लगाना, उसको नन रहने दें। आउटिंग में आपने यहाँ से फेड आउट को चूज़ करें
और उसके बाद टाइप जो है वो आपने रखनी है। अच्छा, टाइप थी यहाँ पर मैंने रखी हुई थी फर्स्ट टू लास्ट। टाइप जो है ना वो आपने यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है फर्स्ट टू लास्ट, और मूवमेंट लीनियर रहने दें। स्पीड जो है वो आप जो आप रखना चाहें, और ऑफसेट -5। अब इसको चेक करें। तो कुछ इस तरह से आपको टेक्स्ट शो हो रहा है। तो ये हमने टेक्स्ट पर इफ़ेक्ट लगा दिया है। तो आपने ये सीखा कि यहाँ से जाएं, स्लाइडिंग के इफ़ेक्ट को चूज़ करें, इनमें आपने स्लाइडिंग रहने देना है। टाइप इसकी राइट टू लेफ़्ट सेलेक्ट करें, और मूवमेंट इज़ इन साइन डायरेक्शन राइट। स्पीड 100 रखनी है आपने फुल, ठीक है। अगर 100 नहीं रखेंगे तो वो कुछ किसी और तरीके से शो होगा, ठीक है। और ऑफसेट जो है ना, ये डिले होता है, तो डिले आपने यहाँ से सेलेक्ट करना है। उसके बाद ड्यूरिंग नन और आउटिंग में फेड आउट, और टेक्स्ट जो है वो फर्स्ट टू लास्ट या लास्ट टू फर्स्ट भी चेक कर सकते हैं। एक और ऑप्शन भी है यहाँ पे ड्रॉप का, ये भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल हम यही रहने देते हैं। और उम्मीद है कि आपको ये वीडियो मेरा तरीका आपको समझ आ गया होगा। अगर फिर भी नहीं आया तो आप कमेंट्स कर दें, मैं आपको रिप्लाई करूँगा। दुआ में याद रखिएगा। तो इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।